हम इस क्वेश्चन में तीन आइडेंटिकल शॉर्ट डाइपोल गिवन है जो कुछ इस तरह से अरेंज है। सो इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए मुझे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट पॉइंट पी कैलकुलेट करना है। सो इसके लिए इन तीनों अलग अलग डाइपोल के लिए पॉइंट पी कैसा बिहेव करेगा एंड उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी, पहले हमें वो डिफाइन करना है। लेट्स से इस पर्टिकुलर डाइपोल को हम बोलते हैं P1, इसके लिए P2, इसके लिए P3। P1 के लिए पॉइंट P इक्वेटोरियल लाइन है एंड इक्वेटोरियल लाइन पे इलेक्ट्रिक फील्ड इसके डाइपोल मोमेंट का ऑपोजिट होता है। सो इसका डायरेक्शन इसकी तरफ। इलेक्ट्रिक फील्ड किसी इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए अलोंग इक्वेटोरियल लाइन, इसका रिलेशन होता है के पी बाय आर क्यू। एंड एक्सियल लाइन के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है 2 टाइम्स ऑफ के पी बाय आर क्यू। यहाँ पे हमें डिस्टेंस x दे रखा है, सो इस टर्म को हम x बोल सकते हैं, x बोल सकते हैं। इस पूरे टर्म को अगर हम e अज्यूम कर लें तो इस पूरे टर्म की वैल्यू हो जाएगी 2 टाइम्स ऑफ e। सो फर्स्ट डाइपोल के लिए पॉइंट P पे इलेक्ट्रिक फील्ड टुवर्ड्स लेफ्ट साइड इक्वेटोरियल पॉइंट है, इसलिए e। सिमिलरली P2 डाइपोल के लिए अगेन पॉइंट P इक्वेटोरियल लाइन है, तो इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड डाइपोल मोमेंट के ऑपोजिट इन डायरेक्शन, तो इसका डायरेक्शन इधर की तरफ हो जाएगा एंड इसकी वैल्यू भी E होगी। P3 डाइपोल के लिए पॉइंट P एक्सियल लाइन की तरह बिहेव करेगा, सेम एक्सिस के अलॉन्ग है। एक्सियल लाइन का इलेक्ट्रिक फील्ड 2 टाइम्स ऑफ E होता है एंड वो डाइपोल मोमेंट के डायरेक्शन के अलॉन्ग होता है। डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन नेगेटिव चार्ज टू पॉजिटिव चार्ज, इसलिए पॉइंट P पे इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड टुवर्ड्स राइट साइड, दैट इज 2 टाइम्स ऑफ E। सो इस पॉइंट P पे 2E नेट इलेक्ट्रिक फील्ड टुवर्ड्स लेफ्ट एंड सिमिलरली 2E नेट इलेक्ट्रिक फील्ड टुवर्ड्स राइट। सो दोनों का डायरेक्शन एक दूसरे के ऑपोजिट। सो अगर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट किया जाए, E net is equals to minus of 2 left side and plus of 2 right side. So दोनों का sum 0. It means option third is correct.